गाइस, इन दोनों दोस्तों के बीच में काफी मजेदार गेम चल रही होती है। इस गेम में इनको अपने सामने रखी पानी की बोतल को खड़ा करना होता है और जो भी लड़का पानी की बोतल को खड़ा नहीं कर पाता उसको जितनी बार गिराता है उसके सिर पर उतनी बार ही उसको डंडे मारे जाते हैं और 3-4 डंडे खाने के बाद ये लड़का फाइनली इस बोतल को खड़ा कर देता है और दूसरे लड़के की बारी आ जाती है और ये लड़का भी 2 बार बोतल को गिराकर 2 डंडे खा लेते हैं और तीसरे टेक में बोतल को खड़ा कर देते हैं। लेकिन वो लड़का उसको तीसरी बार भी पनिशमेंट दे देता है, जिसके कारण ये लड़का काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। वो उसको कहता है कि मैंने तो बोतल को खड़ा भी कर दिया था, लेकिन तुमने मुझे फिर भी डंडा क्यों मारा। और वो लड़का उसे दोबारा डंडा मारकर अपने बदले को पूरा कर लेता है। उसके बाद उस लड़के की दोबारा बारी आ जाती है और इस बार तो ये लड़का बोतल को 4-5 बार खड़ा करने की कोशिश करता है, लेकिन नाकामयाब हो जाता है और 5वें टेक में बोतल को खड़ा कर देते हैं और तब तक तो इसकी काफी ज्यादा पिटाई हो जाती है। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें।